यह मेहनती पिल्ला टूटे फटे पुराने साइकिल में 2 बड़े डिब्बे लेकर जा रहा होता है। तभी यह 2 अमीर कुत्ते गरीब पिल्ला को आते हुए देखकर सड़क पर कीलें बिखेर देता है। पिल्ला जैसे ही कीलें के अंदर आता है तभी साइकिल पंचर होकर गिर जाता है और वही 2 अमीर कुत्ते गरीब पिल्ला की डिब्बे लेकर भाग जाता है। इधर पिल्ला डिब्बे के लिए जोर जोर के रोने लगी। फिर पिल्ला अपने आंसू पोंछकर बाजार से एक बोरा चावल ले आता है और घर में आकर वह चावल को मूसल से कूटकर आटा बनाता है। फिर उन आटा एक स्टील कोठरी में रखता है और आटा में पानी डालकर अन्य सामग्री के साथ मिलाकर इडली का बैटर बनाता है। फिर इडली के सांचे में बैटर डालता है और सारे इडली का बैटर स्टील के कोठरी में रखता है। फिर मिट्टी के चूल्हे में सारे इडलियां भाप में पकाता है। जब इडलियां हो जाता है तब बाजार में बेचने निकलता है। फिर बाजार में आकर इडलियों को पिच पिच करके काटता है और प्रत्येक इडली के प्लेट में थोड़ा सा नमक डालते हैं। फिर इडली में मसाला वगैरह देता है। तभी एक एक करके ग्राहक आना शुरू कर देता है और पिल्ला के सारे इडली खरीद कर चला जाता है। फिर पिल्ला खुशी खुशी हाथ में रुपये लेकर एक बाइक शोरूम में आता है और शोरूम मालिक को रुपये देकर बाइक खरीद लेता है। जब गरीब पिल्ला नया बाइक लेकर सड़क पर जा रहा होता है तभी वही 2 अमीर कुत्ते ये सब देखकर हैरान हो जाता है।